भाई लोग ढेर दिन से सपोर्ट नइखे मिलल, कहा तो रील बनाई छोड़ देई। भाई लोग ढेर दिन से सपोर्ट नइखे मिलल, भाई लोग कहा तो रील बनावल छोड़ देई। तो यही से कहत बानी, एक दूसरे का भी सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। पब्लिक से निवेदन है, अनुरोध करता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए प्लीज़। देखिए लड़का रो दिया है। वीडियो बनाने में कितनी मेहनत लगती है, तो बनाने में बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो हम कल देंगे आपको, तब तक ये नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।